अस्सलाम आज हम उर्दू के मशहूर मुसन्फ कुदरतुल्ला शहाब के साथ आने वाले एक वाक के बारे में बात करेंगे जो मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी की तस्नीफ शाम में दर्ज है चुनाचे बताया गया है कि कुदरतुल्ला शहाब साहिब अपनी बेगम के इंतकाल के बाद पहली मरतबा लंदन आए थे वो बर्नी साहिब से मिलने आए तो ऐसा लगा कि पिछले दो तीन बरसों में तेजी से बुढ़ा गए हैं 20-25 बर्स पुराना गर्म सूट पहने हुए थे जिससे एक नाखुशगवार भू आ रही थी। के से मिल दूर में अपने किसी अजीज के यहाँ मुकम थे एक दिन बरनी साहब ने उन्हें लंच पर एक बजे मद किया वो सब एक बजे तक न आए तो हम तीनों को तश्वीश होने लगी डेढ़ बजे पहुंचे तो उनसे सबबीर दरियाफ्त किया गया कहने लगे ट्यूब का सफर तो 15-20 मिनट का था मगर वजह एक नहीं तीन कढ़ाए खैर है इनानगर होने वाली नेकियों की जो तफसी उन्होंने बयां की वो जहां तक यादाशात देती है मीनून नकल करने की कोशिश करता हूं, तो आप भी सुनिए ट्रेन में मेरे सामने दो लड़कियां और उनके दो बॉय फ्रेंड बैठे हुए थे जरा देर बाद एक लड़का मुझे मुखातिब करके कहने लगा यू शुड कैरी एन एयर फ्रेशनर विद यू मैंने जवाब दिया आई विल डू देट थैंक यू दो ट्यूब स्टेशन बाद उसकी गर्लफ्रेंड मेरे पास आई और बोली यू आर ए रिमार्केबल मैन यू डिडेंट रिएक्ट what my boyfriend insulted you यू विदाउट एनी प्रोवोकेशन I आई नो हु आर यू मैंने कहा मैं मुसलमान हूँ मेरा मजहब इस्लाम यही सिखाता है उसने कहा टेल मी मोर अबाउट रिलीजन मैंने मुख्तसरन इस्लाम के बुनियादी अकायद बयान किए जिनसे वो बेहद मुतासिर हुई कहने लगी क्या मैं मुसलमान हो सकती हूँ मैंने कहा क्यों नहीं बहुत आसान है उसने पूछा भला कैसे मैंने श्रक होम्स के लहजे में कहा एलिमेंट्री वेरी सिंपल बैंक स्टेशन आने दो वहाँ उतर जाओ तो मैं तुम्हें दो मिनट में कन्वर्ट कर सकता हूँ चंद मिनट बाद स्टेशन आ गया मैंने वही प्लेटफॉर्म की एक बेंच पर उसे बिठाया और उसके बॉयफ्रेंड की मौजूदगी में कलमा पढ़ाकर उसे मुसलमान किया इस्लामी नाम फातिमा रखा और मुबारकबाद दी उसने पूछा इस नाम का मतलब क्या है मैंने जवाब दिया ये रसूल सल्हु वसलम की इंतहाई नय साहिबजादी का नाम है जो एक अजीम खातून थी उसने कहा मैं ऐसा मुकद्दस नाम कैसे रख सकती हूँ आई मैंने कहा अल्लाह माफ करने वाला है बेहद मेहरबान है तुम दोनों बाकायदा निकाह कर लो उसने पूछा ये कैसे होता है मैंने फिर उसी लहजे में जवाब दिया वेरी सिंपल इस्लाम बहुत आसान और प्रैक्टिकल मजहब है मैं तुम दोनों का निकाह पढ़ा सकता हूँ के तुम्हारा बॉयफ्रेंड पहले कल मगु मुसलमान बन जाए लड़का फौरन तैयार हो गया मैंने उससे भी मुसलमान किया और बकायदा दोनों का निकाह पढ़ा दिया सीधा वही से आ रहा हूँ हाँ याद आया दुल्हा ने चलते चलते पूछा क्या हम अपनी इस्लामिक मैरिज को सेलिब्रेट कर सकते हैं बहरहाल से आने की मजरत शहाब साहिब का बयान खत्म हुआ कुछ दिन बाद शहाब साहिब पाकिस्तान वापस चले गए उनके जाने के बाद भरनी साहिब ने आगा हसन आबदी साहिब से अपनी इस तजवीज़ की मंजूरी हासिल कर ली कि शहाब साहिब को बीसीसीआई फाउंडेशन की जानिब से साढ़े चार हजार रूपए माहवार वजीफे के अलावा एक कार माह पेट्रोल और ड्राइवर उनके अर्दल में तायुनात कर दी जाए इसकी इतला शहाब साहिब को बजरे खत दी गई जिसका तुरंत जवाब आया की करम गुस्तरी का शुक्रिया सूरत अहवाल ये है की सरकारी पेंशन गो कलील है मगर मेरी जरूरिया कलील तर हैं रही कार तो मैं सिर्फ अपनी बहन के घर आता जाता हूँ जिसके लिए कार की जरूरत नहीं पड़ती ख़त नज़र इन मरावत के जिनसे मुस्तफ नहीं हो सकता अगर बी सी सी आई को किसी काम के सिलसिले में मेरी ख़िदमत दरकार हूँ तो हम वक्त हाजिर हूँ बग़ैर किसी मुशाहरे वजीफे या एजाजिए के जरा गौर कीजिए हमारे यहाँ ऐसे कितने लोग हैं जो रिटायरमेंट के बाद ऐसे गैर मशरूत वजीफे और बिन मांगी मरागत को ऐसी बेनियाजी से रद्द कर दें